एसपी साहब को एक शिकायत पत्र दिया है, क्या मामला है, किस मामला बात ये को है कि लेकर? हमारी एक सिस्टर है बोली सक्सेना, हम्म। जो हमारे ऊपर मकान पे कब्जा किए हुए हैं। हम्म। जबकि हमारा एक कहना चाहिए हमारे और हमारे भाई के नाम वसीयत भी है, लास्ट वसीयत है मदर ने की है। और उसी को लेकर वो हमको परेशान भी कर रही हैं, तरह तरह के वो झूठे मुकदमे भी हम लोगों पर लिखाए हैं। और उन्होंने एक बच्चा नाजायज़ कहीं से ले आई चोरी करके, और 12 को उन्होंने चुराया था। बच्चा कम वेट के होने की वजह से इन्होंने अनुज नर्सिंग होम है स्टेशन रोड पर, उसमें उसे भर्ती कराया। 5 दिन उसका वहाँ ट्रीटमेंट चला है और उसके डॉक्यूमेंट भी हमारे पास हैं। आरटीआई से हमें पता लगा कि ये बच्चा उनका नहीं है, बल्कि उन्होंने गोदनामे से अपनी सिस्टर से लिया है। जब उनका और इधर वो शादीशुदा हैं, उन्होंने 13 साल से बता रही हैं कि उनके पति से कोई संबंध नहीं हो रहा है, और उनका डाइवोर्स भी हो चुका है। डाइवोर्स के बाद इन्होंने अडॉप्शन किया है। अगर किसी का अपना बच्चा होगा तो वो अडॉप्शन क्यों कराएगा? इसी संदर्भ में मैंने कोतवाली में एक एफआईआर दर्ज करने के लिए गया था, दर्ज कराने के लिए, लेकिन वहाँ उन्होंने हमारी एफआईआर दर्ज नहीं की। और जब वहाँ एफआईआर दर्ज नहीं हुई तो आज हम लोग एसपी ऑफिस गए और वहाँ एसपी साहब को अपना प्रार्थना पत्र दिया। उन्होंने ये मामला क्राइम ब्रांच को सपोर्ट कर दिया है। फिलहाल विवेचना के दौरान हमारी बात तो उन्होंने सुन ली है और दूसरी पार्टी को भी उन्होंने बुलाया है। अब क्या रिजल्ट रहता है ये तो नहीं कह सकते, लेकिन हाँ, हमें उम्मीद है कि एसपी साहब हमें न्याय दिलाएंगे और इसमें एफआईआर दर्ज होगी।